तो भाई अभी बाइक को स्टार्ट करता हूँ। होता स्टार्ट। टॉक्सिकम, तो कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आप सबका आज के और एक नए से कूल से व्लॉग में। भाई आज मेरा प्लान है बाइक का एग्जॉस्ट काटने का। उसको चला के देखते हैं कि कैसा साउंड करती है और क्या है। बाकी मैं अभी वेट कर रहा हूँ जैदू का, क्योंकि वो कुछ काम से बाहर गया है। वो आने के बाद हम जाएंगे बाहर, एग्जॉस्ट निकालेंगे और फिर थोड़ी मस्ती करेंगे। तो टॉक्सिकम, मुझे अभी आया था जैदू का कॉल और वो कह रहा था कि वो थोड़ा बिजी है। अभी मैं ही चलता हूँ दुकान के पास, क्योंकि एलन की वगैरह उधर ही है। स्टॉक एग्जॉस्ट खोलना पड़ेगा। तो टॉक्सिकम, अभी मैं हूँ दुकान में। बाइक खड़ी है उधर, ये चेक करो, उधर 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 उधर। बाकी मैं वेट कर रहा हूँ डिपार्टमेंट की जीप जाने का। पुलिस की जीप है भाई, लेने के देने पड़ जाएंगे अगर यहाँ एग्जॉस्ट खोल दिया तो। काम होने के बाद हो जाएंगे, फिर हम स्टॉक एग्जॉस्ट निकालेंगे और मस्ती करेंगे। अपनी बाइक लास्ट मंथ ही सीज़ हो गई थी एग्जॉस्ट की वजह से। टॉक्सिकम, अभी मैं आ गया हूँ बाइक के पास और बाकी अभी तक पुलिस की जीप नहीं गई। बट पापा कह रहे हैं कि तू खोल भाई, कुछ नहीं होगा। इसलिए मैं, अगर पापा ही बोल रहे हैं तो खोल देता हूँ। बाकी मेरे पास है, इसको खोलेंगे। हाँ, बाकी ये तो खुल गया। अब इसको खोलते हैं। भाई इसको चाहिए स्पैनर। तो भाई फटाफट खुल जा। खुल गया क्या? यस यस, फाइनली टॉक्सिकम निकल गया। तू भी निकल जा भाई, निकल गया। तो इसको और इसको और इसको। तो भाई अभी बाइक को स्टार्ट करते हैं। हो जा स्टार्ट। यस, 3 2 1। ये चेक करो टॉक्सिकम। काफ़ी लाउड है भाई, बहुत लाउड है। तो अभी इसको लेकर चलते हैं बाहर, देखते हैं रिएक्शंस वगैरह क्या आते हैं। सॉरी, साइड स्टैंड। तो टॉक्सिकम, आवाज़ बहुत लाउड है।
तो टॉक्सिकाम अभी इसका फटाफट फिट कर देता है। और साउंड बहुत ही लाउड है। काम मैंने इसमें फिर से डाल दिया स्टॉक एग्जॉस्ट, ये चेक करो, क्योंकि ये ना भाई बहुत ज़्यादा लाउड था और उसको स्टॉक एग्जॉस्ट को काटने की वजह से ना क्लच प्लेट्स और बाइक के इंजन को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है, तो इसलिए मैंने काट दिया। और बाकी कल या परसों में हम इसमें डाल देंगे एक्रापोई का एग्जॉस्ट जो मेरे घर में पड़ा है। तो एक बार अभी साउंड चेक कर लो, स्टॉक, ये देखो। ज़ेदू फुल फ्रेश। हाय टॉक्सिकाम। अभी मैं हूँ कार में और मेरे साथ ज़ेदू भी है। बाय। मतलब आफ्टरनून में बहुत बिजी था ज़ेदू, तो वही टॉक्सिकाम। अभी बज रहे हैं 12। हम गए थे कुछ काम से बाहर, तो इस ब्लॉग को करते हैं यही पे एंड। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दो, चैनल पे ना तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो। टिल देन के लिए स्टे सेफ, राइट सेफ, बाय टॉक्सिकाम।